आपको ये पता नहीं होगा कि यदि आपने 2 नींबू को छिलके सहित इस तरह से काट कर थोड़ी सी कच्ची हल्दी और 2-3 कली लहसुन के साथ 2 कप पानी में इतना उबाल लिया कि वो पानी पकता पकता आधा रह जाए और ऐसे पेशेंट को पिलवा दिया कि जिनको खांसी, नजला, जुकाम हमेशा बना ही रहता है, जिनको छाती में कफ इस तरह से जमा हुआ है कि जैसे फेविकोल का जोड़ हो, या फिर जिनकी नाक से पानी इस तरह से चलता है कि जैसे नल खोल दिया हो, सुबह उठते छींके ही छींके आती हैं, तो लगातार 4 दिन तक सुबह शाम इस काढ़े को पिलवा दीजिए और आप क्या पाएंगे, बस मजा ही तो आ गया। थैंक यू।